पर लग रहा होगा वहाँ जब फायर कर रहे हैं। स्पोर्ट्स वाले हैं, शूटिंग से टीम से काम से। दोनों तरफ दो गाय आ गए आपके। और आ गया, हमें काली गाय और आई थी मुस्कान का उनके आ रही है। मेरे गांव से आई है ये। निकले से आई क्या? जा रही है 2 मिनट वेट कर लो। कृष्णा जी इनको बुलाओ फटाफट अपने उधर, हमारे को लेट हो रहा है, वैसे ही बहुत टाइम हो गया आज। लेफ्ट से तो मुझे एक बार देखने की, इसको राइट में करो तो लेफ्ट से। आज तो बस पूरी कायनात मिलके भी रोकेगी ना तो भी नहीं रुकेंगे। अब जा रही है। सही में वही सोच रही हूँ। क्या सोच रहे हो? थक गए क्या? सोच लेंगे, अरे तो निकालोगे तब जाएगा। निकालते तब वो चलता है। अच्छा उसमें तो मारते ही निकलता है। ये सदमे में गए। हाँ यार उसमें तो बैरल गर्म हो गई थी। बैरल तो की गर्म होती है फिर भी यार है क्या सुंगरी जान है पागल बारूद में। एकदम आगे से उछलती वो तो राइफल यार नहीं, लेकिन देखने में नहीं लग रही थी ना इतनी उछल रही है। ऐसा लग रहा था जैसे फोन। मुझे पीछे से कुछ पता नहीं लगा, आगे से देखो आप। पीछे से सही है, पर यार मेरे को पता नहीं क्यों अलग ही खुशी हो रही है। बस गोली चल गई इसमें आज। यार इसको लाने में तो मेरे को पता है महाभारत हुई है और वो एक चीज कैसे लाना, यहीं से तो लानी थी ना टोंक से। नहीं वो गुजरात से। दिख रहा है क्या मोबाइल में? नहीं दिख रही। आराम से चलाओ। 5 गोली चल चुकी और आगे मारू के दो। ये 10 आया बिल्कुल सेंटर। बस तो क्लिक्स की दिक्कत थी बस। हाँ इससे भी चलाओ। इसको पूरा खोला करो ना, ठीक है ना? पूरा नहीं खोला था आपने बोल्ट। ठीक है।
थर्ड थर्ड थर्ड